हाय दोस्तों, वेलकम बैक टू अभी टेक टैलेंट। दोस्तों, एसएससी सीएचएसएल का नोटिफिकेशन आ गया है और बहुत से स्टूडेंट जो ये नहीं जानते कि इसमें टाइपिंग टेस्ट किस प्रकार से होता है। तो आज की इस कमेंट वीडियो में एसएससी सीएचएसएल में टाइपिंग टेस्ट किस प्रकार से होता है वो सब आपको लाइव दिखाऊंगा। तो आपकी वीडियो आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको सिर्फ टाइपिंग टेस्ट के बारे में बताऊँगा। अगर आपको एसएससी सीएचएसएल के बारे में पूरी कंप्लीटली जानकारी चाहिए तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे दूँगा। वहाँ से जाकर आप एसएससी सीएचएसएल के बारे में कम्प्लीटली पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज की ये वीडियो सिर्फ एसएससी सीएचएसएल में टाइपिंग टेस्ट किस प्रकार से होता है, सिर्फ उस पर मेन फोकस कर रही है और इसमें आपको लाइव दिखेगा कि स्टूडेंट टाइपिंग टेस्ट किस प्रकार से देते हैं। तो ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली, वीडियो को पूरी देखना। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर करना है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं।